अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मखदूम वकील बर्ड्स यूट्यूब चैनल में सब व्यूवर्स को वेलकम हो गया। काफ़ी डेज़ के बाद आज वीडियो बनाने लगा हूँ, तो थोड़ा सा टाइम मिला तो तकरीबन मेरे ख्याल में 2 मंथ के बाद वीडियो बनाने लगा हूँ। तो मुझे थोड़ा सा टाइम मिला था, मैंने सोचा आज व्यूवर से अपना जो शौक़ है शेयर करें। इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा पिंजरे देख के। कुछ बच्चे निकले हुए हैं, कुछ बच्चे बड़े हो गए हैं, कुछ नए बर्ड्स आए हैं, तो इंशाल्लाह शौक़ कराते हैं और इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा वीडियो को शौक़ में देखने में। ये छोटे बच्चे निकले थे ब्लैक, आपको दिखाए थे वीडियो में जब ये बिल्कुल छोटे थे। ये माशाल्लाह से अब 3.5 मंथ के हो गए हैं, दोनों मेल हैं, बड़े ज़बरदस्त हाई क्वालिटी में आपके सामने है। इनकी माँ है, इनमें काला नवाब ब्लड लाइन है जी बच्चों में, माँ भी है। और ये बड़े ब्रीडर के बच्चे हैं जो आपको मेरा है आपने देखा हुआ है पहले। तो ये चेक करें, माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त जा रहे हैं जी और क्वालिटी में जा रहे हैं। ये चेक करें जी, माशाल्लाह ज़बरदस्त चीज़ है, शौक़ करें जी। और सबसे पहले जो मेरे इस चैनल पे न्यू है, चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर लें जल्दी से, और एंड तक वीडियो देखिएगा। आज इंशाल्लाह मज़ा आएगा शौक़ दिखाने का आपको, और आपको देखने का भी मज़ा आएगा। तो ये चेक करें जी, काले नवाब लाइने में दोनों ही मेल हैं। ये इनकी माँ है जी, बड़े ज़बरदस्त बंदे हैं, इंशाल्लाह बड़ी अच्छी ग्रोथ जा रही है और बड़े हाई क्वालिटी बन रहे हैं। मैं आपको चेहरे का शौक़ कराता हूँ पट्ठे का। ये चेक करें जी, ब्लू आइज़ में है, ये देखिए लंबा फेस, मोटा नोका, ब्लू आइज़, ग्रीन और ब्लैक नलियाँ। ये चेक करें, माशाल्लाह क्वालिटी चेक करें। दूसरे बच्चे का भी शौक़ कराते हैं, ये भी सेम चीज़ है जी। ये देखें, अभी इनको पकड़ा नहीं इसलिए बोलते हैं। ये चेक करेंगे, माशाल्लाह। अब दूसरों का शौक़ कराता हूँ आपको। जी ये एक पट्ठा और एक मादी खड़ी है, इसका शौक़ करें जी, माशाल्लाह आपके सामने जी। कमालिया ब्लड लाइन से है मादी भी और पट्ठा भी, लॉन्ग हाइटेड, बहुत लंबा फेस है। मादी की क्वालिटी चेक करें जी, चेक करें, बहुत लंबा फेस, बहुत लंबी मादी है। न्यू चीज़ें घर में आई थी तो मैंने सोचा ये पट्ठा चेक करें जी, माशाल्लाह ये कमालिया ब्लड लाइन से है। ये भी जेट ब्लैक, स्टैंडिंग चेक करें, माशाल्लाह इसकी स्टैंडिंग से आपको अंदाज़ा हो रहेगा। इसमें भी ग्रीन और ब्लू आइज़ हैं इसकी, मादी की भी ऐसी है, वाइट नली में है जी, और उसकी ब्लैक और हल्की पीली नली है। तो ये जोड़े का भी शौक़ करेंगे बस, इंशाल्लाह आपको आज चीज़ें पसंद आएंगी। काफ़ी देर बाद वीडियो बनाई है, टाइम नहीं लगा था तो मैंने सोचा आज व्यूवर्स से घर का शौक़ शेयर कर लें और वीडियो भी बना लें। चेक करें जी, माशाल्लाह दुम चेक करें जी, फुल दुम ज़मीन पे मारेगा, दुम अभी क्रीज़ में है। बच्चा है जी अभी 5 मंथ का। चेक करें, क्वालिटी आपके सामने है। ये चेक करें जी, स्टैंडिंग चेक करें, दुम चेक करें जी, माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त पट्ठा बनेगा ये। 5 मंथ इसकी एज है। इसके साथ जी आपको और शौक़ कराते हैं। ये कुछ बच्चे निकलवाए थे जी, ये कुछ बच्चे निकलवाए थे जी। ये चेक करें, माशाल्लाह ये बच्चे चेक करें जी, फिर मेरी गोद में आ गए हैं जी, कुछ मेरे ऊपर आ गए हैं। ये चेक करें जी, ये पीली ताजी मादी काले नवाब लाइन, ये इसके बच्चे नहीं हैं, ये और मादी के बच्चे हैं, और नर भी और था पीला एक, उनके बच्चे हैं। तो माशाल्लाह से ये 1 मंथ के हुए हैं, बड़ी ज़बरदस्त ग्रोथ जा रही है इनकी, आपके सामने है माशाल्लाह। ये किसी की अमानत है जी, मेरे पास खड़े हैं, ये सेल आउट
कर दिए थे मैंने, तो किसी की अमानत है मेरे पास खड़े हैं, ये 1 मंथ बाद इंशाल्लाह भेजने हैं उनको। ये मादी मेरी चेक करें, काले नवाब ब्लड लाइन की पीली ताजी ग्रीन नलियों में जी, चेक करें माशाल्लाह बहुत हाई क्वालिटी मादी है जी, फुल हाइटेड और बड़ी ज़बरदस्त मादी है। चेक करेंगे इनके साथ में आपको और एक पेयर जो मेरा खड़ा है उसका शौक करवाता हूँ जी। ये चेक करें जी, बच्चे मैंने थोड़े बाहर निकाले हैं, आज धूप निकली है तो मैंने सोचा इनको थोड़ा सा घुमाए फिराएं। ठीक है जी, अब ये एक और जोड़ा खड़ा है जी, उसका शौक करवाते हैं। बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी पेयर है जी, ये काले नवाब ब्लड लाइन का पट्ठा है जी, तकरीबन 1.5 साल का हुआ है। मादी पर है जी ये ब्लैक कांटों में, और ये मादी चेक कर रहे हैं मदारी क्रॉस में है जी, फुल चौरस खाली नलियों वाली वाइट आइज़ में मादी है जी। ये नलियाँ अगर मैं आपको करीब से दिखा सकूँ तो वैसे मुर्गा भूसे वाला है, तो ये चेक करें जी माशाल्लाह, नलियाँ चेक करें मादी की, फेस आइज़ की क्वालिटी चेक करें। और अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक, चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिएगा। ये चेक करें जी माशाल्लाह, आइज़ क्वालिटी चेक करें, फेस चेक करें, और नलियों का मियार आपके सामने है, तारीफ़ के करने की ज़रूरत नहीं है, आपके सामने है जो भी चीज़ है। ठीक है जी, उसके बाद पट्ठे का भी शौक कराता हूँ आपको, ब्रीडर का। ब्रीडर तो नहीं कह सकते, तकरीबन 1.5 साल का हुआ है अभी, तो ये चेक करें माशाल्लाह। तो मुझे थोड़ा सा टाइम मिला था तो मैंने सोचा आपको शेयर कर लें एक वीडियो। काफ़ी अरसे बाद, तकरीबन 2 से 2.5 महीने बाद मैंने वीडियो बनाई है, तो इंशाल्लाह आप, आई होप आपको परिंदे पसंद आए होंगे, और दुआओं में याद रखिएगा। ऐसे ही सपोर्ट करते रहें, बड़ी अच्छी सपोर्ट मिलती है, प्यार मिलता है, आपका फीडबैक आता है, कमेंट्स आता है। मज़ीद सर्दी है तो परिंदों की तरह केयर के हवाले से भी थोड़ा बहुत बताता चलता हूँ आपको। इनको एक तो इनको पानी पिला के फ़ौरन गिरा दिया करें, खुड्डे में पानी नहीं रखना चाहिए, खुड्डे की सफाई रखें साथ साथ। ठीक है, इसके अलावा खुड्डे बंद रखें, आगे कवर होने चाहिए, सर्दी ना लगे, और जितना परिंदों को गर्म रखेंगे उतना ये सेफ़ रहेंगे। इसके अलावा एरिनेक, ब्रोफिन, फ़िश कैप्सूल, ये वाली चीज़ें, प्याज, टमाटर, पालक, बाजरा, ये लाजमी खिलाते रहें, पिलाते रहें अगर आपका परिंदा ठीक भी है तो, क्योंकि ये एहतियाती तदबीर हैं, इससे परिंदे आपके फिट रहते हैं, उनको कोई मसला भी नहीं होता, अगर होता भी है तो वो जल्दी रिकवर हो जाते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी और बर्ड्स भी पसंद आए होंगे, तो इंशाल्लाह दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।